तो नमस्कार दोस्तों, देख सकते हैं मेरे पास माइक्रोटेक हेवी डटी 1550 12 वोल्ट डीजी माइक्रो ये आया है इन्वर्टर। और इसमें प्रॉब्लम क्या है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। पहला नंबर तो माइक्रोटेक सबसे घटिया इन्वर्टर होता है, ठीक है। आप कभी मत लीजिएगा ऐसा इन्वर्टर। तो पहले इसका मैं फॉल्ट आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं मैंने यहाँ से यूपीएस मोड ऑन कर दिया और यहाँ पर मैंने देख सकते हैं इसका आउटपुट आ गया। ये मेरा ये आउटपुट यानी कि ये लोड यूपीएस मोड पे यानी कि आउटपुट मोड पे ये वर्क कर रहा है। तो चलिए यहाँ से मैं इसमें लाइन दूंगा और मैंने लाइन दे दिया। और लाइन देने के बाद अभी मैंने यहाँ पर स्विच नहीं दिया है, देख सकते हैं स्विच नहीं दिया है। तो चलिए मैं इसे स्विच यहाँ से ऑन करता हूँ। देखना यहाँ पर देख सकते हैं कैसा कंडीशन आ गया। ये कैसा बीप की साउंड कर रहा है लगातार, यहाँ से हमको काटना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे ही लाइन देने पर पी की आवाज़ कर रहा है। तो चलिए इसे हम खोलते हैं और इसका सोल्यूशन ढूंढते हैं कि इसका प्रॉब्लम, इसे खोलते हैं और इसका सोल्यूशन हम ढूंढते हैं कि इसका सोल्यूशन एक्चुअली है कहाँ। तो पहले मैं फटाफट इसे खोल लेता हूँ, खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लेकिन हाँ, अब मैं रेकमेंड करूँगा कि आप इस प्रकार के जो इन्वर्टर होता है माइक्रोटेक का, वो सबसे घटिया इन्वर्टर होता है, आप मत लीजिएगा। चाहे वो 24 वोल्ट में हो या 12 वोल्ट में हो, तो आप कतई मत लीजिएगा। तो चलिए मैं इसे फटाफट बाहर निकलता हूँ और निकलने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो आपको क्या करना है कि ये सर्किट को पूरी तरह से आपको चेक करना है कि कहाँ कहीं फटा फूटा तो नहीं है। अगर ये मेरा बैकअप मोड पर चल रहा है तो जाहिर सी बात है कि मेरा जितना भी ये ट्रांजिस्टर मॉसफेट लगा हुआ है ये मेरा सब सही रहता है। मेरे को चार्जिंग सेक्शन से प्रॉब्लम है, तो मेरे को ये दोनों रिले को चेक करना है और यहाँ पर एक पीएफ लगा रहता है उसको चेक करना है। यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर है छोटा सा, उसको भी चेक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर चेक करता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा फट जला हुआ है मेरा रिले, तो मैं इसको देखूंगा। कभी ये रिले सही भी रहता है जिसके कारण से भी ये दूसरा प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं फटाफट इस रिले को पहले मैं चेंज करूंगा। ये देख सकते हैं मेरे पास न्यू रिले है जो कि 12 वोल्ट का होता है और ये चार्जिंग रिले होता है। तो इसको मैं चेक करने के बाद ये देख सकते हैं यहाँ पर ये मेरा अच्छा बता रहा है, जो कि काला वाला रिले मेरा अच्छा बता रहा है, फिर भी मैं इसे चेंज कर रहा हूँ। तो इसे मैं फटाफट निकाल लिया और निकालने के बाद मैं दूसरा रिले यहाँ पर 12 वोल्ट का लगाऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं ये रिले को यहाँ पर इंस्टॉल करता हूँ और मैं देख सकते हैं इंस्टॉल कर दिया। और सोल्डिंग अच्छी तरह से कर दीजिएगा। और सोल्डिंग करने के बाद मैं आपको कस के आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अगर इससे नहीं होगा तो फिर वहाँ जो एक पीएफ लगा है उसको चेक करूंगा, वहाँ ट्रांसफार्मर है या जो चेंज ओवर रिले होता है बड़ा वाला रिले उसको भी चेक करूंगा। कई बार क्या होता है वो भी शॉर्ट कर जाता है जिसके कारण से ऐसा ऐसा फॉल्ट आपके सामने दिखने को मिलता है। तो चलिए मैं यहाँ पर ड्राई सोल्ड जो अच्छी तरह से मैं इसे ठीक कर दिया और इसको मैं यहाँ पर सब बॉडी में लगाऊंगा। तो फटाफट मैं यहाँ पर बॉडी में कस लेता हूँ। और आपको ये जो कसते टाइम में याद रखिएगा कि आपका ये जो ड्रेन सेक्शन है ये आपको अच्छी तरह से कसना है। अगर अच्छी तरह से आप नहीं कसिएगा तो यहाँ ड्रेन अगर फ्लक्चुएट करता उस कंडीशन में आपका मॉसफेट जो मैं अभी कस रहा हूँ इसको आप टाइट कर लीजिएगा प्रॉपर। अगर टाइट नहीं कीजिएगा तो यहाँ इसका जो ड्रेन सेक्शन है, ड्रेन सेक्शन जल जाता है, स्पार्किंग कर जाता है, जिसके कारण से मॉसफेट उड़ जाता है। और मॉसफेट उड़ने से क्या होता है, आपका इन्वर्टर वहाँ पर ख़राब हो जाता है। तो मैं यहाँ पर फटाफट कस लेता हूँ और कसने के बाद आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। तो चलिए इसमें हम लाइन देते हैं और लाइन देने के बाद आपको देख सकते हैं मेरा बैटरी मोड पर आ गया है। ये बैटरी मोड पर मेरा ऑन काम कर रहा है और मैं अभी देखूंगा यहाँ पर चार्जिंग मोड पर लगा करके क्या मेरा चार्जिंग मोड पर चलता है या नहीं चलता है। देख सकते हैं मेन शो कर गया, यहाँ चार्जिंग भी शो कर दिया और यहाँ पर कोई भी बीप का साउंड नहीं कर रहा है और ये मेरा चार्जिंग कंटिन्यू प्रॉपर कर रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मेरा कोई भी बीप का साउंड नहीं है। ये चार्जिंग रिले होता है जो कि ख़राब हो जाने पर, दोनों पॉइंट शॉर्ट हो जाने पर इसमें बीप का साउंड आ जाता है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया। और जानकारी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।